नमस्कार, बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है। ब्रूकिज्म को हिंदी में दांत पीसना कहते हैं। यह दांतों से संबंधित एक विकार है। ऐसी स्थिति में व्यक्ति दांत पीसता रहता है। ये एक आनुवंशिक रोग भी है जो पीढ़ी दर पीढ़ी चलती है। ये बीमारी तनाव, चिंता, शराब और कैफीन का सेवन करने से भी होती है। कई मामलों में दवा के साइड इफेक्ट से भी ब्रूकिज्म की समस्या होती है। लंबे समय तक ब्रूकिज्म से पीड़ित रहने पर दांतों में दर्द होना शुरू हो जाता है। साथ ही दांतों की जड़ें कमजोर होने लगती हैं। खासकर बच्चों में ये बीमारी बहुत ज्यादा देखी जाती है। आइए आपको बताते हैं ब्रूकिज्म के बारे में सब कुछ। ब्रूकिज्म के लक्षण: जबड़े में दर्द होना, कान में दर्द होना, दांतों में दर्द होना, दांतों के बीच दरार, मसूड़ों में सूजन, मुंह से कम लार निकलना, दांतों का टूटना, भोजन चबाने में कठिनाई, दांतों में सेंसिटिविटी, मुंह खोलने में तकलीफ होती है। अगर आपको ब्रूकिज्म की समस्या है तो ये लक्षण आपको दिखाई देंगे। वहीं चलिए अब बताते हैं आपको ब्रूकिज्म के कारण क्या है। ब्रूकिज्म के कारण: बड़े लोगों में ये बीमारी धूम्रपान, तंबाकू, शराब और कैफीन के ज्यादा सेवन से होती है। वहीं बच्चों में ये बीमारी कम सोने, बिस्तर पर लेटकर टीवी देखने, नींद में गड़बड़ी और भोजन चबाने के दौरान किसी एक हिस्से पर विशेष बल लगाने की वजह से होती है। ब्रूकिज्म से बचाव: पर्याप्त नींद लें। डॉक्टर सेहतमंद रहने के लिए पर्याप्त नींद लेने की सलाह देते हैं। इसके लिए बच्चों को कम से कम 8 घंटे सोने की सलाह देते हैं। अगर आप ब्रूकिज्म की बीमारी से पीड़ित हैं तो रोजाना 8 घंटे की नींद जरूर लें। इससे मानसिक और शारीरिक सेहत पर अच्छा प्रभाव पड़ेगा। साथ ही मांसपेशियों को भी आराम मिलता है। तनाव से बचें। अगर आप सेहतमंद रहना चाहते हैं तो तनाव से दूर रहें। इसके लिए रोजाना एक्सरसाइज और ध्यान अवश्य करें। खुद को सोशल एक्टिविटी में बिजी रखें। इससे तनाव कम होता है। आप योग का भी सहारा ले सकते हैं। योग के कई आसन हैं जिन्हें करने से तनाव में आराम मिलता है। धूम्रपान ना करें। धूम्रपान सेहत के लिए हानिकारक होता है। इससे हृदय और फेफड़ों की बीमारी होती है। इसके लिए धूम्रपान से बचें। साथ ही शराब का भी सेवन बिल्कुल ना करें। तंबाकू से दूर रहें। बहुत लोगों को तंबाकू चबाने की आदत होती है। तंबाकू चबाने से न केवल कैंसर बल्कि मुंह की कई बीमारियां भी होती हैं। इसके लिए तंबाकू ना खाएं। इसके अलावा आप डॉक्टर से संपर्क कर इसका अवश्य उपचार करें। ब्रूकिज्म के जोखिम: अगर सही समय पर दांत पीसने की आदत से छुटकारा नहीं पाया गया तो ये आगे गंभीर रूप धारण कर सकता है। इसके कारण मरीज के दांत टूट सकते हैं। साथ ही दांतों पर दरारें आ सकती हैं। इसके अलावा अन्य खतरों का सामना करना पड़ सकता है, जैसे दांतों में संवेदनशीलता, जबड़ों में तेज दर्द, जोड़ों में परेशानी बढ़ सकती है। ब्रूकिज्म का इलाज: ब्रूकिज्म से बचने के लिए आमतौर पर नाइट गार्ड दिया जाता है। साथ ही रोगी के लिए स्प्लेंडर डिवाइस का सहारा लिया जाता है। ऑर्थोडोंटिक ट्रीटमेंट देकर भी मरीज का इलाज करने की कोशिश की जाती है। वहीं अगर तनाव और चिंता के कारण ये समस्या हुई है तो उन्हें एंटी एंजाइटी दवाइयां दी जाती हैं। गंभीर दर्द या मांसपेशियों के तनाव से होने पर रिलैक्सेशन थेरेपी दी जाती है। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए बोल्ड स्काई को सब्सक्राइब करना ना भूलें।